भाग गरीब कहीं के यहाँ से। मुझे भी दो ना एयरप्लेन उड़ाने के लिए। चल भाग यहाँ से गरीब, तेरा औकात नहीं एरोप्लेन उड़ाने की। गुड़िया बेटा रोते नहीं, चलो हम तुम्हें एरोप्लेन बना कर देते हैं, वो भी लकड़ी का। दोस्तों मैं तो गरीब हूँ, मेरे पास पैसे नहीं है, तो अपनी बच्ची को कहाँ से खिलौना खरीद कर दूं। दोस्तों मेरी बच्ची तो बस एरोप्लेन उड़ाने के लिए मांगी थी, लेकिन वो अमीर लोग ना मेरी बच्ची को धक्का मारकर भगा दिए। दोस्तों हम गरीब के पास बस पैसे नहीं होते, वरना टैलेंट बहुत ज्यादा होती है। आज उसी टैलेंट को दिखाकर मैं अपनी बच्ची के लिए एरोप्लेन बनाऊंगा। लेकिन एक बात कहूँ दोस्तों, मैं इतना ज्यादा मेहनत करता हूँ, लेकिन मेरे को कोई सपोर्ट ही नहीं करता। प्लीज यार वीडियो को एक लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके एक प्यारा सा कमेंट जरूर से कर देना मेरे दोस्त। तो दोस्तों मेरी गुड़िया का एरोप्लेन बनकर रेडी हो चुका है।